और क्या बोलती है पब्लिक? जिंक लॉट माशाल्लाह आरके गोट फार्म का भोपाल ब्रांच पे जिंक लॉट माल उतर चुका है। माशाल्लाह वीडियो में देख सकते हो, उसमें मेल भी है, फीमेल भी है, बच्चे भी है। तो फर्स्ट एंड फर्स्ट भोपाल के लोगों, आप जाके फार्म पे देख लो। गोलखेड़ी में हमारा फार्म है। आसिफ भाई या इमरान भाई जहांगीराबाद से रब्ता करें या मुझसे रब्ता करें 7715075761 पे। और जो भी चीज़ पसंद आए वाजिब दाम में जिंक के बकरे ले। जो भी है जैसा भी है अच्छा प्राइस देंगे, अच्छा प्राइस कोट करेंगे। माशाल्लाह सब क्वालिटी चीज़ें हैं, देख लो, सोच लो, समझ लो। समझ में आता है तो घर पे लेके जाओ। खूबसूरत चीज़ आप लोगों के सामने। बस दुआ में याद रखना, अपना ख्याल रखना, गरीबों की मदद करना भूलना नहीं, अपने अम्मी अब्बा का फरमा बरदार बनना। ज़्यादा से ज़्यादा झाड़ लगाओ। क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडिया, पॉल्यूशन फ्री इंडिया। और सेव गर्ल चाइल्ड, सेव गर्ल्स। और डाउरी से बचो, दहेज मत मांगो नौजवानों। अल्लाह हाफिज़।